हेलो दोस्तों, आपके पास भी एक एंड्रॉयड फ़ोन है, स्मार्टफ़ोन दोस्तों आप भी एक यूज़ करते हो। लेकिन दोस्तों बहुत लोगों का प्रॉब्लम ये है कि उनके फ़ोन से जो साउंड है वो काफ़ी स्लो आता है और बहुत लोगों के फ़ोन से दोस्तों साउंड आता ही नहीं है। तो काफ़ी लोग दोस्तों अपने एंड्रॉयड फ़ोन से बहुत परेशान है कि उनके फ़ोन से साउंड नहीं आता है बराबर। तो मैं दोस्तों इस वीडियो में 3 सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। अगर वो दोस्तों आप तीनों सेटिंग अप्लाई अपने फ़ोन में कर लिए, तो दोस्तों आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वहाँ से दोस्तों काफ़ी अच्छा आवाज़ आने लगेगा। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कौन सा है वो 3 सेटिंग। तो वीडियो को दोस्तों स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो नॉलेज गुरुजी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन के स्पीकर को तेज करने के लिए, फास्ट करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग्स में दोस्तों आपको चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो आपको दोस्तों यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों क्लिक करने के बाद अब दोस्तों यहाँ पे जो मैं बात बताने वाला हूँ उसको दोस्तों आप काफ़ी ध्यान से समझिएगा कि मैं क्या बता रहा हूँ। नहीं तो फिर दोस्तों आपके फ़ोन का जो आवाज़ है स्पीकर से वो सही से नहीं आएगा। तो आपको दोस्तों यहाँ पे चले जाना और आपको एक चीज़ चेक करना दोस्तों, आपका जो यहाँ पे रिंगटोन का ये सिंबल बना हुआ ये पूरा बंद तो नहीं है। अगर दोस्तों बहुत लोगों के फ़ोन में क्या होता है, ये बंद हो जाता है, तो इसकी वजह से दोस्तों तो कोई भी दोस्तों आपको कॉल करेगा तो आपका फ़ोन जो है आवाज़ नहीं करेगा, सिर्फ दोस्तों वाइब्रेट करेगा। बहुत लोगों के फ़ोन में दोस्तों वाइब्रेट भी नहीं करता है, फ़ोन आके कट जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको ये चेक करना है। तो आपको क्या करना है, सिंपली सा इसको दोस्तों पूरे तरीके से फुल कर देना है। और दोस्तों जो नीचे वाला ऑप्शन है नोटिफिकेशन का, इसको भी दोस्तों आपको पूरा फुल कर देना है। ये दोनों को दोस्तों फुल कर देना और ऊपर का जो आपको मीडिया का ऑप्शन दिख रहा है इसको भी दोस्तों आपको फुल कर देना है। और नीचे जो अलार्म का ऑप्शन है इसको भी दोस्तों आपको पूरी तरीके से फुल कर देना है। तो दोस्तों आपको ध्यान रहे कि ये चारों जो ऑप्शन है पूरी तरीके से फुल होना चाहिए, बंद नहीं होना चाहिए। नहीं तो फिर दोस्तों आप सॉन्ग सुनोगे या फिर फ़ोन आएगा तो आपका जो फ़ोन है आवाज़ नहीं करेगा। तो ये था दोस्तों पहला नंबर का सेटिंग। अब बात करते हैं दूसरे नंबर के सेटिंग के बारे में। तो बैक दोस्तों आपको चले जाना और यहाँ पे जो सर्च का ऑप्शन आता है दोस्तों, इस पे दोस्तों आपको टाइप कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों ध्यान देखिएगा मैं क्या टाइप कर रहा हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है डू। जैसे ही दोस्तों आप डू टाइप करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन खुल के आ जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब। इसको दोस्तों ओपन कर लेना है। बहुत लोगों के फ़ोन में दोस्तों ये ऑप्शन अलग तरीके से आता है, सेटिंग दोस्तों जो अलग तरीके से आता है। तो मेरे फ़ोन में दोस्तों यहीं पे वो सेटिंग है। इस पे दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है डू नॉट डिस्टर्ब पे। बहुत लोग दोस्तों गलती से डू नॉट डिस्टर्ब ऑन कर देते हैं अपने फ़ोन में, जिसके कारण दोस्तों उनके इस फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ आना पूरी तरीके से बंद हो जाता है। ना ही दोस्तों वो सॉन्ग सुन पाते हैं और ना ही दोस्तों किसी का कॉल आएगा तो उनको आवाज़ सुनाई देगा। तो आपके फ़ोन का दोस्तों स्पीकर पूरी तरीके से बंद हो जाता है। आप सॉन्ग भी सुनोगे दोस्तों तो भी आपको आवाज़ नहीं आएगा। तो इसको दोस्तों आपको बंद कर देना है। चेक कर लेना आपके फ़ोन में चालू तो नहीं है, इसको ज़रूर से दोस्तों बंद कर दीजिएगा। ये था दोस्तों दूसरा नंबर सेटिंग। और दोस्तों मैं आखिरी नंबर का सेटिंग, तीसरा नंबर सेटिंग इसी में बताने वाला हूँ। तो आपको दोस्तों बैक चले जाना है और यहीं पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा तीसरा नंबर का सेटिंग। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इसको दोस्तों ज़रूर आप अपने फ़ोन में ऑन कर लीजिएगा। यहीं पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा डायरेक्ट ऑडियो ट्यूनर। इस पे दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है। ऑप्शन 4 ऑप्शन आपको दोस्तों दिखेंगे, तो ध्यान रहे कि आपका जो पहले नंबर का ऑप्शन है स्मार्ट पे, इसी पे दोस्तों आपको क्लिक करके छोड़ देना है। बस दोस्तों यही 3 सेटिंग आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। अगर दोस्तों आप अपने फ़ोन में ये तीनों सेटिंग अप्लाई कर लिए तो 100% दोस्तों आपके फ़ोन का जो स्पीकर है, जो पहले काफ़ी कम आवाज़ करता था या फिर बहुत लोगों का दोस्तों आवाज़ नहीं आता था, सॉन्ग सुनने पे दोस्तों आवाज़ नहीं आता था, तो यही दोस्तों 3 सेटिंग अप्लाई कर लोगे तो आपको अपने फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगा। तो यही था दोस्तों वीडियो। तो आई होप दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो दोस्तों पसंद है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।